दोस्तों यह देखिए पुराना मकान है। यदि आप लोग इसमें कॉलम डालना चाहते हैं तो इस प्रकार से देख सकते हैं कि ये कॉलम की खुदाई हो चुकी है। दूसरा कॉलम ये है और अब इसमें सरिया बांधा जाएगा। ऊपर देख सकते हैं आप कि यहाँ होल बना दिया गया है। यहाँ से सरिया को बाहर करके कॉलम फिट किया जाएगा और प्लंथ को भरा जाएगा। एक ये कॉलम हो गया, एक ये है और तीसरा ये है। 3 कॉलम डालने के बाद इसमें हम डबल स्टोरी का काम करेंगे। इस प्रकार से आप पुराने मकान में भी कॉलम का काम कर सकते हैं।